कंधे पे लैपटॉप का बस्ता टांगे, लुक्का छुपी, कंधे पे लैपटॉप का बस्ता टांगे, घर से दूर एक पराए शहर के किसी स्टेशन पे किसी बच्चे को उसकी अम्मा की गोद में रोता मुस्कुराता देख, जब अपने घर की याद आती है जिंदगी तब समझ में आती है। जब नींद आंखों के नीचे पड़े काले गड्ढों में खो जाती है जिंदगी तब समझ में आती है। जब किराया राशन बिजली पानी जैसे शब्दों से पाला पड़ता है, जब बेखौफ रहने वाला दिल